Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. हाय गाइस, मैं उस्मान। आप देख रहे हैं उस्मान ऑफिशियल टिप्स। एक न्यू वीडियो के साथ आप दोस्तों के साथ हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद करूँगा कि आपको वीडियो पसंद आएगी और आपको इससे इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होगा। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो नज़ला ज़ुकाम के मुतालिक है और हम इसका इलाज 3 तरीक़ों से आपको बताएंगे कि जो बहुत आसान और बहुत मुफीद है। नज़ला ज़ुकाम आम मर्ज़ है जिसमें अक्सर लोग मुब्तला रहते हैं। इसके इलाज के लिए लोग हकीमों डॉक्टरों के पास बहुत कम जाते हैं क्योंकि इस मर्ज़ को लोग आम मर्ज़ ही नहीं समझते। दरअसल ये एक ख़तरनाक मर्ज़ है। अल्लाह ताला ने शहद में ये खासियत रखी है कि दीगर अमराज के अलावा नज़ला ज़ुकाम के लिए एक बेहतरीन दवा के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। तो गाइस, इसका पहला नुस्खा हम शुरू करते हैं। जो पहले नंबर पर 2 छोटे चम्मच शहद में निसफ लीमू का रस शामिल करें और दिन में 3-4 बार पी लें। नज़ला ज़ुकाम का नामो निशान ही बाकी नहीं रहेगा। और गाइस, दूसरे नंबर पर जो इसका नुस्खा है, गर्म पानी गिलास पर लेकर इसमें 1 बड़ा चम्मच शहद और 1 चम्मच अदरक का रस शामिल कर लें। दिन में 3-4 बार पी लें, नज़ला ज़ुकाम दूर हो जाएगा। और गाइस, तीसरे नंबर पर 2 तोला शहद 6 माशे अदरक का रस शामिल करके चाट लें। सर्दी से पैदा होने वाले नज़ला ज़ुकाम को दूर करने के लिए किसी अजूबे से कम नहीं होगा। तो दोस्तों, ये 3 इलाज हैं जो आप आसानी से घर में मौजूद इन चीज़ों से कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आई होगी तो लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्त के साथ शेयर करें और कमेंट सेक्शन में लाजमी कमेंट करें।